कभी कभी ज़िंदगी बहुत देर से सिखाती है कि हर बात हर किसी को नहीं बतानी चाहिए, क्योंकि हर मुस्कुराने वाला हमारा खैरख्वाह नहीं होता। अगर अपने घर का सुकून बचाना चाहते हो तो 4 बातें हमेशा अपने तक रखो। पहली, अपने घर की कमज़ोरियाँ। लोग सहारा कम, फ़ायदा ज़्यादा उठाते हैं। दूसरी, अपनी आमदनी और अखराजात। हर कोई तुम्हारी खुशहाली बर्दाश्त नहीं करता। तीसरी, घर के झगड़े, क्योंकि घर की बात बाहर जाए तो मसला कम नहीं, इज्जत ज़रूर कम होती है। और चौथी, अपने ख्वाब। हर ख्वाब हर किसी को मत बताओ। याद रखो, खामोशी कभी कमज़ोरी नहीं होती, कभी यही तुम्हारे घर के सुकून की हिफाजत होती है।